Novinha do ABC, novinha do ABC, vou te comer, vou te comer, vou. Wake up to reality. वही गरुड़ पुराण में भगवान विष्णु पक्षीराज गरुड़ को एक कथा सुनाते हुए कहते हैं कि जो मनुष्य मांस भक्षण करता है या फिर मदिरा का सेवन करता है, उसकी भक्ति या फिर पूजा कोई भी देवता स्वीकार नहीं करते और ऐसे मनुष्य की ना ही कोई देवता मदद करते हैं।